श्री कृष्ण कहते हैं, जीवन में दो गलतियां कभी मत करना। पहली, दूसरों की सोच और आलोचना के डर से अपने सपनों को छोड़ देना, क्योंकि जो व्यक्ति दूसरों के डर से अपने रास्ते पर नहीं चलता वो कभी मंजिल तक नहीं पहुंचता। दूसरी, बिना मेहनत के सफलता की उम्मीद करना, क्योंकि कर्म के बिना फल संभव नहीं है। इसलिए आलोचना से ऊपर उठो, कर्म में विश्वास रखो और पूरी ईमानदारी से अपना श्रेष्ठ प्रयास करो। याद रखो, भाग्य उसी का साथ देता है जो निरंतर कर्म करता है और हार नहीं मानता।